हेलो एंड वेलकम दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। आई होप आप अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं पकड़ के लेके आया हूँ एक नया चूतिया, और इस चूतिया ने फैला रखी है अपने चैनल पर डांस नाम की बहुत ही खतरनाक बीमारी, और इस बंदे का नाम है अजीत लाइकर। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना गवाते हुए ऊर्जा से भरे इंट्रो के साथ शुरू करते हैं। भाई मैंने जब इस बंदे को देखा तो मेरे दिल में बस एक ही इच्छा थी, क्योंकि भाई इसकी वीडियो इतनी खतरनाक है कि अकेला आदमी देख ही नहीं सकता। इसलिए सोचा मैंने अपनी आर्मी के साथ देख लूँ तो ज़्यादा सेफ रहूँगा। तो चलिए दोस्तों उसकी कुछ वीडियो देख ही लेते हैं। अजीत लाइकर। ये बंदी इसके सामने इतनी तेज़ी से भाग के आई, अगर मैं होता तो वहाँ से हट जाता, भले इस बंदी का पूरा मुंह का बत्ती से टूट जाए। अजीत लाइकर। एक 200 रुपये के स्पीकर के साथ कोई आदमी कितना मज़ा ले सकता है, आज इन कपल ने हमें बता दिया। नहीं भाई, जाने अनजाने में इन्होंने डांस नाम की चीज़ का खून कर दिया है। भाई इतना खतरनाक डांस कौन करता है। नहीं भाई, इनसे बढ़िया तो ये डांस कर लेते हैं। जिंदगी का सफर अजनबी अजनबी चल रहे हम मगर अजनबी सांसों। भाई ये बत्ती अपनी नज़र हटा ही नहीं रही है कैमरे से। इसे कह रहा हूँ मैं आके देख ले वरना कुछ हो जाएगा। रे गुजर अजनबी अजनबी। नहीं मैं सही कह रही हूँ, आके देख ले वरना कुछ हो जाएगा। भाई आपको क्या लगता है इन्होंने सिर्फ हिंदी गानों का खून किया है क्या? इन्होंने इंग्लिश को भी नहीं छोड़ा, देख लो। डैश पाशी तो हंसी तो लगे तू पटी तो पटी तो पटी तो कैसे पटी तो पटाना चाहूं बहन को लेकिन तू पटी तो पता नहीं कैसे पटी तो कैसे। भाई मैंने अपनी पूरी जिंदगी में इतनी भोली लड़की नहीं देखी। ये साफ साफ कह रहा है कि मैं पटाना चाहता तेरी बहन को, पर तू पटी तो। भाई तू कैमरे के सामने अच्छा नहीं लगता क्योंकि तेरे बाल हो रखे हैं सूअर के जैसे। अब तू कर क्या रहा है? भाई तू इतना जोर मत लगा, कहीं तेरी बॉडी दिखाने के चक्कर में तेरे नीचे से कुछ और ना दिख जाए। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो जल्दी से लाइक कर दो, शेयर कर दो, और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। तब तक के लिए बाय बाय।